स्वागत है आप लोगों का हमारी एक और नई वीडियो और एक और नए चैलेंज के साथ, जिसमें हम लेने वाले हैं 2 ब्लैक मैजिक, 2 स्टिक्स और 1 कैंपर। इसके बाद भी सेम चीज होने वाली है। तो जो जीतेगा वो होगा विनर और जो हारेगा वो होगा लूजर, और उसको हम देंगे पनिशमेंट। वो पनिशमेंट हम बाद में देंगे। तो वीडियो को करते हैं स्टार्ट। 3, 2, 1 स्टार्ट। आपको देखना मैं ही जीतूंगा। नहार आप लोग यार आप नहीं जीत रहे हो। मेरे खत्म होने वाले हैं। मेरे खत्म होने वाले हैं, होगा इसका भी खत्म होने वाला है। और वो कौन बोल दूसरा फाड़ दिया। तो ऐसा ब्लैक मैजिक खाने वाले स्टिक guys, ada kali kedua. Lo kan bukan kali kedua. आज का चैलेंज बहुत टफ रहने वाला है। अंदर है क्या? देखो गाइस, सेम फाइल खत्म कर दी। गुलाम गन को खत्म कर दिया जो लग रहा है। वो आपको गए जो मैं तो वीडियो तब कभी काम जीत जाते हो, हाले लाभ नहीं कर रहे। तो गाइस मैं चैलेंज जीत चुका हूँ, लाभ हार गया है। अभी नहीं देंगे पनिशमेंट। तो गाइस पनिशमेंट में है ये आटा। अभी ये आटा इनके मुंह पे लगाऊंगी। कैसा लगा? गाइस आज तो पूरे फंस गए। तो मेरे भाई इसने आज मेरे आटा लगाया है। अगली नेक्स्ट वीडियो में इसका बदला जरूर लेंगे। तो यहीं पे करते हैं वीडियो को एंड और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।